हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आप सभी का जोरदार स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि जो टाइपिंग टेस्ट होना है क्लर्क में वो कैसे होगा, क्या होगा, उसमें कौन से सॉफ्टवेयर में होता है। तो उसके लिए वीडियो है दोस्तों। बाकी जो रिजल्ट की बात है उसके लिए हम पहले ही बात कर चुके हैं। मैंने आपको बताया है कि अप्रैल मई के बीच में रिजल्ट आ जाएगा। और जो रिजल्ट है वो भी हमने वो भी मुहिम भी चलाई थी और एक लेटर भी बनाया था कि वीडियो का रिजल्ट पहले आए, तो उसके लिए था दोस्तों। तो अभी हम बात करेंगे जो टाइपिंग टेस्ट है वो क्या होता है, तो सीधे से उसकी बात करते हैं। उससे पहले जो चैनल है उसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और जो नोटिफिकेशन का बटन है ना वो भी दबा दीजिएगा, जिससे सीधे आप तक जो भी वीडियो आए वो आप तक पहुंच जाए। और दोस्तों, इतने काम के वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं, लेकिन आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो कर लीजिए, ठीक है दोस्तों। तो सीधे से बात करते हैं टाइपिंग टेस्ट में क्या होना है। देखो, जब टाइपिंग टेस्ट होगा ना तो उसके लिए बिल्कुल भी आपको घबराना नहीं है। आपको सीधे से क्या है, आप जो टाइपिंग कृति देव में करते हैं, ठीक है, कृति देव में टाइपिंग सीखिए। वहां जो फॉन्ट होगा वो कृति देव होगा। पहला पॉइंट ये हो गया, ठीक है। कौन से फॉन्ट में आप लोग परेशान रहते हैं तो कृति देव फॉन्ट होगा। दूसरा, आप लोग परेशान रहते हैं कि कौन से सॉफ्टवेयर में होगा, तो सॉफ्टवेयर की आप चिंता छोड़ दो। सॉफ्टवेयर से कोई मतलब नहीं है, वो किसी भी सॉफ्टवेयर में कराएं, उससे कोई दिक्कत की बात नहीं होती है। क्योंकि इसका जो एक प्लस पॉइंट है वो आपको बताता हूं, जो ये सॉफ्टवेयर वाली दिक्कत खत्म कर देता है, वो होता है वहां पे बैक स्पेस। ठीक है, बैक स्पेस का आपको ऑप्शन मिल जाता है। जो टाइपिंग करते हैं, जो जानते हैं टाइपिंग करना, उन्हें पता होगा बैक स्पेस कितना बड़ा टूल है आपकी टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो वहां पे क्या होता है, आप कोई भी एरर करोगे तो आप बैक आ सकते हो, तो आप बैक कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आप आगे बढ़ सकते हो। नहीं तो अगर आपको बैक स्पेस ना मिले तो क्या होगा, आपकी गलतियां होती जाएंगी और उसके बाद वो बहुत ज़्यादा माइनस में चल जाएगा। तो बैक स्पेस का ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको सॉफ्टवेयर सोनमा हो, कोई भी हो, टाइपिंग टेस्ट, उससे कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप बस आपको टाइपिंग आनी चाहिए। और अब बात आती है दोस्तों तीसरी चीज की, कि आपको कितनी स्पीड में वहां पर करना है, ठीक है। तो जो मेन दोस्तों वहां पर होता है कि आपको कितनी स्पीड वहां पर रखनी है। तो आपको बिल्कुल स्पीड के लिए दोस्तों एक चीज ध्यान रखनी है कि आपको शुरुआत में जाते ही बिल्कुल ऐसा नहीं करना है कि पटपट करके आप बिल्कुल ऐसी स्पीड में लग गए। आपको भागना नहीं है, आपको ज्यादा से ज्यादा 15-16 की स्पीड चाहिए है। और बाकी आपको पता है 4000 की स्पीड होती है और बाकी वो वर्ड में आ जाती है 14, 15, 16 ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। तो इतनी की स्पीड आपको चाहिए होती है। वो अगर आप आराम से भी करते रहो ना, धीमे धीमे भी करो, तो आराम से इतनी स्पीड निकल के आ जाती है बहुत आसानी से। मैंने भी जब पहली बार टाइपिंग टेस्ट दिया था, जब पहला एग्जाम निकला था, तो दोस्तों तब मुझे टाइपिंग आती ही नहीं थी, लेकिन मैंने दिया और बहुत आराम से लिखा। उसके बाद भी 5000 की स्पीड आ गई थी। तो आप देख लो कि इतना टफ नहीं होता है, आप आराम से स्पीड निकाल सकते हैं इतनी। तो आपको टाइपिंग टेस्ट के वक्त अब जो आपको ध्यान रखना है, सबसे मेन बात है ध्यान रखना क्या है, आपको क्या टेक्निक होनी चाहिए वहां पे। तो टेक्निक आपकी ये है कि आप जब टाइपिंग करने बैठो तो उसमें ये चीज देख लेना, क्योंकि 10 मिनट का टाइपिंग टेस्ट होता है, ठीक है। तो आपको शुरुआत के कम से कम 1 या 2 मिनट, ठीक है, 1 या 2 मिनट आप क्या करो, आराम से करो। कोई बात नहीं, आपका टाइम निकलते जा रहा है या आपको लग रहा है कि देखो किसी से आपकी रेस नहीं है, दूसरा कर रहा होगा, बहुत तेज टाइपिंग कर रहा होगा, कि बहुत कीबोर्ड की इतनी जोर जोर से आवाजें आ रही होंगी, आप उस पर ध्यान मत दो। क्योंकि किसी से वहां पे कोई कंपटीशन नहीं होता है, कोई मेरिट नहीं बन रही है, कुछ नहीं है। आपको केवल 4000 की स्पीड निकालनी है, वो आराम से निकल जाती है। तो आप आराम से करो शुरू का। अगर आपकी टाइपिंग अच्छी नहीं है, मैं उनके लिए कह रहा हूं, खासकर जिनको अपनी टाइपिंग पे इतना भरोसा नहीं है, तो आप आराम से शुरू के 1 मिनट, 2 मिनट, आप हो सकता है 3 मिनट तक भी बहुत धीमे लिखो। उसके बाद आप अपनी स्पीड बढ़ाओ, ठीक है। शुरू के 1, 2, 3 मिनट तक आप आराम आराम से लिखो, उसके बाद स्पीड फुल बढ़ा लो। इससे क्या होगा, अगर आप क्या होता है ना, कई लोग क्या करते हैं, सोचते हैं कि मेरी तो स्पीड बहुत कम है, मैं बिल्कुल फेल हो जाऊंगा, और लोग इतनी तेज लिख रहे होते हैं। तो उनका क्या होता है, वो शुरू में ही इतने एरर्स कर देते हैं ना जल्दीबाजी के चक्कर में, कि पूरा का पूरा गेम खराब हो जाता है। और कई लोग हमने देखे हैं जो टाइपिंग से बाहर हो जाते हैं इस कारण। तो आपको ऐसा नहीं करना है। आपको शुरुआत में बहुत जितना धीमे लिख सकते हो ना उतने धीमे लिखो। उसके बाद देखो आपका क्या होगा। शुरू में आप जैसे कहते हैं ना, पिच में होता है, आप जितना समय बिताओगे क्रिकेट के मैदान में, पिच में, उतना आपका आराम से रन बनते रहेंगे। तो आपको शुरुआत में थोड़े आराम से लिखना है, फिर अपनी स्पीड बढ़ाओ जितनी बढ़ा सकते हो, और उसके बाद फटाफट लिख लोगे और कोई दिक्कत नहीं होती है। आराम से इतनी स्पीड आ जाती है। जैसे आप देखते हो ना, पटवारी की दौड़ होती है, पटवारी की दौड़ 7 किलोमीटर की, 10 किलोमीटर की होती है। लेकिन कुछ लोग क्या होता है, शुरू में ही इतनी ताकत लगा देते हैं कि वो वहीं पे बेहोश वेहोश हो गए और काम हो गया। लेकिन कुछ लोग, अगर आप ये देखो, 7 किलोमीटर चाहे 10 किलोमीटर भी हो जाए दौड़, और अगर आदमी धीमे धीमे भी पैदल भी चल लेना तो 1 घंटे में पहुंच सकता है। लेकिन इसलिए आपको जल्दीबाजी नहीं करनी है, आराम से करिए, हो जाएगा। और अब
बात आती है दोस्तों कि टाइपिंग में आप लोग कहते हैं कि मैटर राइट साइड आता है, लेफ्ट साइड आता है, किस साइड आता है, तो ये आपको बिल्कुल भी नहीं सोचना है, वो अपने आप आएगा। हो सकता है राइट साइड में आ जाए या लेफ्ट साइड में आ जाए। उसमें क्या होता है देखिए, एक कंप्यूटर स्क्रीन, वही जो आपका मॉनिटर है, मॉनिटर के लेफ्ट या राइट साइड में कंटेंट जो होगा वो चल रहा होगा, और एक साइड में आप कर रहे होंगे, या तो राइट साइड में चल रहा होगा तो आप लेफ्ट में करेंगे। तो बस इस तरीके से होता है, ठीक है। तो वैसे आप देखते रहेंगे और उसको टाइप करते रहते हैं। और जो इसमें सबसे जो फायदेमंद होता है, शुरू में आपको ट्रायल दिए जाते हैं, 2-2 मिनट के, 3 मिनट के, 5 मिनट के आपको ट्रायल दिए जाते हैं। और वो लोग इतना ज्यादा कोऑपरेट करते हैं ना वहां पर एग्जाम हॉल में, यूकेएसएससी वाले, वो जितने बार भी अगर आप नहीं हो पा रहे हैं, आप बार बार गलतियां कर रहे हैं और आपको लग रहा है कि मैं नहीं कर पाऊंगा, आपको कोई दिक्कत हो रही है, परेशानी आ रही है, तो आपको फिर मौका देते हैं, फिर मौका देते हैं, जब तक आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट नहीं हो जाते हैं कि हाँ अब मैं कर लूंगा, तो उसके बाद ही टाइपिंग टेस्ट शुरू होता है। आपको कई सारे ट्रायल्स दिए जाते हैं वहां पे, आप आराम से ट्रायल कर सकते हैं। तो बिल्कुल घबराना नहीं है, आराम से टाइपिंग टेस्ट आपका हो जाएगा। और जो इसका रिजल्ट है दोस्तों, वहीं पे निकल के आता है। जैसे आपकी टाइपिंग पूरी होती है, वहीं पे रिजल्ट निकल के आ जाएगा, आपको पता चल जाएगा आप पास हुए, फेल हुए, जहां तक है आप सब पास हो जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं होती है। बस वही ध्यान रखना, शुरुआत में धीमे धीमे करना, फिर तेज करना। फॉन्ट मैंने बता दिया कृतिदेव है, बाकी आपको कुछ नहीं सोचना है। सॉफ्टवेयर जो भी हो, आपको बैक स्पेस का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप बाकी वापिस आ सकते हैं। तो वापिस आने से क्या होगा, आप अपनी जितने भी एरर होंगे ना उनको हटाते हुए चलें, तो आपका कोई भी एरर नहीं होगा। तो अगर आपकी स्पीड हल्की भी होगी तो एरर कम होंगे, और स्पीड चाहे हल्की भी होगी तो वो कवर कर जाएगा, और आपकी 4000 आराम से आ जाएगी। अब बात यह है कि आप लोग कहते हैं कि जो रिजल्ट आएगा उसके कितने टाइम बाद टाइपिंग टेस्ट हो सकता है, तो कम से कम देख लो, कम से कम 1 से 2 महीने का टाइम आपको मिलेगा, ठीक है। जहां रिजल्ट जारी होगा अप्रैल मई में हो जाता है, तो जून जुलाई तक में आप ये लेके चलो कि जुलाई तक में आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो हो जाएगा। अभी भी आपके पास 3-4 महीने हैं, तो आप आराम से टाइपिंग अगर अभी भी स्टार्ट करना चाहे तो अभी भी कर सकते हैं। चुनाव के चक्कर में आपको अच्छा समय मिल गया है, क्योंकि इस वक्त रिजल्ट अभी जारी नहीं होगा, बड़ा रिजल्ट है, तो आप आराम से सीख सकते हैं, बहुत अच्छा समय है। और टाइपिंग सीखने में देखो, कुछ लोग ये भी कहते हैं कितना समय लगेगा, तो कोई बड़ी बात नहीं है, लोग 1 हफ्ते में भी सीख जाते हैं, जिसका जितना हो। कोई 4 महीने में सीखते हैं, तो कोई हफ्ते, 10 दिन, 15 दिन, कितने में भी सीख सकते हैं, 1 महीने में भी सीख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। आप में जितना सीखने का मन होगा उतनी जल्दी आप सीख जाओगे, कोई बड़ी चीज नहीं होती है, ठीक है दोस्तों। ओके दोस्तों, जो भी वीडियो देख रहे हैं चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, तभी आप सब्सक्राइब करोगे तो फिर नई नई वीडियो आपके काम की यहाँ पे आती रहेगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आप सभी का धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू।